तहरीक इंसाफ पीटीआई के सेनेटर वलीद इकबाल ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ने पहले कौन सी अदालती अहकाम की फरमाबरदारी की है जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में वलीद इकबाल नून लीग के अता और सबक सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने शिरकत की मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा अता ने इस्तफसार किया है कि क्या बिलावल भुट्टो लाहौर को कराची बनाने का नारा लगा सकते हैं उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन का पार्टी को इंतबी निशान से महरूम करना इसकोरफगल करने के मुतरदफ़ है सेनेटर वलीद इकबाल ने मज़ीद कहा कि इलेक्शन कमीशन ने पहले कौन सी अदालतों के हुक्म की फरमाबरदारी की है उनका कहना था कि मैंने इस वक्त बानी पीटीआई को मशवरा दिया था कि परवेज़ मुशर्रफ़ के केस में मुल्व न हो पी रहनुमा ने यह भी कहा कि संगीन गद्दारी केस में डी चौक पर लाश लटकाने वाला हिस्सा इस फ़ैसले का हिस्सा नहीं फ़ैसले में संगीन गद्दारी का अरतब और सज़ा मौत बरकरार है मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज़ शरीफ और सदर शहबाज़ शरीफ के कागज़ात नामज़दगी की मंजूरी के ख़िलाफ़ अपीलें खारिज कर दी गईं उन्होंने कहा कि एक हज़ार नौ सौ चौरानवे में फ़ैसला आ चुका है कि सरेआम सज़ा पाकिस्तान के आइन के ख़िलाफ़ है इंसानी हुक़ूक़ कमेटी ने भी सरेआम सज़ा के ख़िलाफ़ बात की सेनेटर वलीद इकबाल ने कहा कि सियासतदानों पर गद्दारी के इल्ज़ाम लगाए जाते रहे हैं अदालतों न्यामरों को गासिब करार दिया उनका कहना था कि अगर जस्टिस मुज़ाहिर नकवी करप्ट प्रैक्टिस में मुल्वस रहे हैं तो कार्रवाई के लिए इदारे मौजूद हैं कोई इस्तिसना हासिल नहीं